तो मैं हूँ आपका दोस्त फरद खान, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। इस टाइम एम्प्रेस मार्केट के इलाके में खड़ा हुआ हूँ मैं, और ये परिंदों की मार्केट है पुरानी। तो यहाँ बिल्लियाँ है, डॉगी है, ये देखें, ये बड़ा प्यारा डॉगी है। ये तोते हैं, ये पालतू बिल्लियाँ हैं। और ये गीदड़ है भाई, ये बता रहे हैं इंसानों को खाता है। ये 2 लाख रुपए का जानवर है। ये देखें, और ये मोर का जोड़ा है, इसके 30-40 हज़ार रुपये बता रहा है भाई। ये बत्तख है। ये बिल्लियाँ हैं फालतू। बटेर हैं ये, खरगोश। ये देखिए, ये बिल्लियाँ हैं, पालतू बिल्लियाँ हैं भाई। ये देखें, ये देखें, ये परिंदों की पूरी मार्केट है भाई। कलरफुल तोते। और भाई क्या हाल है? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है भाई। तोता अगर आपकी तो वीडियो बनाऊँ, आपकी दुकान में आया हूँ मैं। हाँ, ये अंदर कबूतर हैं और छोटे तोते हैं। ये तरीके हैं छोटी। तो आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।